नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको कफ यानी बलगम, जुकाम, खांसी जैसी समस्याओं से सिर्फ 10 मिनट में छुटकारा पाने की एक आसान सा नुस्खा बताने जा रही हूँ, जो बहुत ही कारगर है। अगर आपके गले और छाती में कुछ कफ जमा हुआ है, आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि कुछ जमा हुआ है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है और या साथ ही नाक बह रही है, बुखार भी आ रहा है, तो ये बलगम, जुकाम, खांसी के लक्षण हैं। सर्दियों में जितना कफ और जुकाम की समस्या नहीं होती, उससे मौसम के बदलने पर ये समस्या ज़्यादा होती है। ऐसे में कई बार बिना सोचे समझे हम डॉक्टर से दवाई ले आते हैं, जिनसे दिक्कत कम होने के बजाय और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको यह ऐसा एक घरेलू नुस्खा बताऊंगी, जिसके द्वारा एक ऐसी मुद्रा बताने जा रही हूँ जिसे डेली सिर्फ 10 मिनट करने से आपके कफ से छुटकारा पा सकेंगे। तो इसके लिए मुद्रा के लिए आपको अपने बाएं हाथ का अंगूठा सीधा खड़ा कर दाहिने हाथ से बाएं हाथ की उंगली में आपस में फंसाते हुए दोनों पंजों को ऐसे जोड़ें कि दाहिना अंगूठा बाएं अंगूठे को बाहर से कवर कर ले। इस तरह जो मुद्रा बनेगी उसे अंगुष्ठ मुद्रा कहेंगे। अंगूठे में अग्नि तत्व होता है। इस मुद्रा के अभ्यास से शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है। शरीर में जमा कफ तत्व सूखकर खत्म हो जाता है। सर्दी, जुकाम, खांसी आदि रोगों में यह बहुत ही लाभकारी होता है। कभी यदि सर्दी के मौसम में कफ आ जाए और शरीर में ठंड से कपकपाहट होने लगे, तो इस मुद्रा का प्रयोग बहुत ही लाभकारी है। सिर्फ रोज 10 मिनट इस मुद्रा को करने से बहुत कफ होने पर भी राहत मिलती है। इस मुद्रा को सुबह कोमल सूर्य किरणों में बैठ के दाएं नाक से श्वास लेकर 1.25 मिनट रुकें और बाएं से छोड़ें। ऐसा 3-4 बार करें। इससे कफ की शिकायत दूर होगी। इस मुद्रा के करने के साथ साथ ही कुछ घरेलू नुस्खे हैं, जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। इन घरेलू नुस्खों को करने से आप अपनी कफ में लाभ पा सकते हैं। जैसे कि हमारी पहली टिप्स है हल्दी। बलगम के उपचार के लिए हल्दी सबसे इफेक्टिव मसाला है। ये एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। यह प्राकृतिक एंटीसेप्टिक हमारे शरीर में बलगम बनाने वाले बैक्टीरिया को मारता है और इसमें करक्यूमिन होता है, जो शरीर की बहुत सारी आंतरिक और बाहरी समस्याओं में फायदा पहुंचाता है। तो इसलिए 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। ऐसा करने से बलगम को दूर करने में ये बहुत ही इफेक्टिव है। नेक्स्ट टिप्स है गरारे। 1 गिलास गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करने से कुछ देर गरारे करने से आपको अच्छा महसूस होगा। ऐसा करने से बलगम खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। इसके अलावा आप चाय में नमक का प्रयोग भी करके बलगम से छुटकारा पा सकते हैं। नेक्स्ट टिप्स है काली मिर्च पाउडर और शहद। 4-5 काली मिर्च को कम आंच पर भूनें और फिर उनका पाउडर बना लें। आधा चम्मच शहद लें और 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर मिलाएं। इस पेस्ट को डेली सुबह पीने से सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम से रक्षा होती है। नेक्स्ट टिप्स है अदरक। अदरक के प्राकृतिक जीवाणुरोधी गुणों की वजह से इसका सर्दियों में कोल्ड और साइनस के लक्षणों के उपचार के लिए इस्तेमाल किया गया है। अदरक ऐसे गुणों के लिए भी जाना जाता है जो बलगम को तोड़ते हैं। अगर आप स्वाद को बर्दाश्त कर सकते हैं तो इसका कच्चा खाएं। नेक्स्ट टिप्स है पानी और लिक्विड डाइट। जुकाम और कफ में आराम के लिए
ज़्यादा से ज़्यादा तरल चीज़ें लेने में फायदेमंद होती हैं। ऐसे में गर्म पानी, सूप आदि का सेवन करने में बहुत ही लाभकारी है। हाइड्रेट रहें। सभी बीमारियों की तरह जल्दी ठीक होने के लिए हाइड्रेटेड रहना बहुत ही ज़रूरी है। दिन भर में हर घंटे पानी पीकर अपने शरीर का बलगम बाहर निकालने में मदद करता है। नेक्स्ट टिप्स है लहसुन। अदरक की तरह लहसुन भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है और जीवाणुओं को मारने और आपके गले को बलगम मुक्त करने में अच्छा काम करता है। कच्चे लहसुन की कई कलियों को रोज खाने से कफ से निजात मिलती है। लहसुन को सुबह उठते ही खा सकते हैं क्योंकि यह ढंग से बलगम बहने से पहले ही उसे मारने में मदद करता है। तो दोस्तों, आई जस्ट होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और वो भी अपनी परेशानी से छुटकारा पा सकें। और अगर आप मेरे ढेर सारे वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।